आप लोग के लिए टास्क है इस कागज की बोट को इस रिफिल की मदद से चलाना है, लेकिन ट्विस्ट ये है कि ना आपको इस रिफिल से बोट को धक्का देना है ना पानी हिलाना है। ट्राई करेंगे? आ जाओ, ये रिफिल, ये बोट, ट्राई करो। तो उसकी झंडी टेढ़ी कर दी, मेहनत से हमने झंडी लगाई थी। चलो ठीक है, करो ट्राई। ढोलक बजाएगा। रिफिल दिए ना, रिफिल का यूज करो। उसका स्ट्रॉ बना दिया बेटा, स्ट्रॉ ही बनाना होता तो रिफिल। थैंक यू सो मच, आप जाओ। अगर हम थोड़ा दिमाग लगाएं तो हमें इस रिफिल की नहीं, इसके अंदर की इंक की जरूरत है। छोड़ दूं क्या? मुंह में इंक लग गई है क्या?